ये पापी पंडित यहाँ महाशिवरात्रि के दिन बड़े मजे से अपने घर चिकन खा रहा होता है। तभी यहाँ दो लड़के इन्हें पूजा करने के लिए बुलाने आते हैं कि पंडित को चिकन खाते हुए देख लेते हैं। तब ये लड़का गुस्से में कहता, अरे पंडित जी, शर्म आनी चाहिए आपको, महाशिवरात्रि के दिन आप मांस खा रहे हो। तभी ये कुछ बोले कि कहता, अरे पाखंड, मेरी पूरी सोसाइटी तुझसे पूजन करवाते हैं और तू यहाँ शिवरात्रि में मांस खा रहे हो, अरे तुम्हें तो नर्क में भी जगह नहीं मिलेगा। तब पंडित कहता, देखिए आप लोग गलत समझ रहे हैं। तो लड़का कहता है, अरे तुम तो मुसलमान से भी बदतर हो, मुसलमान भी रोजे में मीट मछली खाना छोड़ देते हैं और तुम शिवरात्रि में भी इसे खा रहे हो। तभी यहाँ पंडित की बेटी आ जाती है और कहती है, अरे एक मिनट, किस तरीके से बात कर रहे हो आप मेरे पापा से। तो लड़का कहता, तेरे बाप ने ये मीट मछली खाकर ना जाने कितनी बार हमारे सोसाइटी में पूजा करवा दिया है। तब लड़की कहती है, अरे बंद करो अपनी बकवास, इन पे गलत इल्जाम लगाने से पहले तुम्हें कम से कम एक बार सोच लेना चाहिए था। फिर तो आगे पंडित जी ने एक ऐसी मजबूरी बताई जिसे सुनने से पहले माँ दुर्गा का नाम लेकर वीडियो को एक लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर दें। दरअसल ये कोई चिकन नहीं था, बल्कि सोयाबीन का बना सोया चाप था, जिसे डॉक्टर ने इनमें प्रोटीन की कमी होने पर खाने को बोला था।